The psalmist says, I'll bless the Lord at all times. His praise shall be continually in my mouth. Praising God at all times is a very difficult thing, but that difficult thing, the people of God, those who are godly people, they can do. हम वचन से कुछ पढ़ेंगे. सेकंड सामुएल चैप्टर 12, 16-23 हम पढ़ेंगे. पहले राकेश हिंदी में पढ़ेंगे. अतः दाऊद उस लड़के के लिए परमेश्वर से विनती करने लगा और उपवास किया और भीतर जाकर रात भर भूमि पर पड़ा रहा. तब उसके घराने के पुरनिये उठकर उसे भूमि पर से उठाने के लिए उसके पास गए, परंतु उसने ना चाहा और उनके संग रोटी ना खाई. सातवें दिन बच्चा मर गया. दाऊद के कर्मचारी उसको बच्चे के मरने का समाचार देने से डरे. उन्होंने कहा, जब तक बच्चा जीवित रहा तब तक उसने हमारे समझाने पर मन न लगाया. यदि हम उसको बच्चे के मर जाने का हाल सुनाएं, तो वह बहुत ही दुखी अधिक दुखी होगा. अपने कर्मचारियों को आपस में फुसफुसाते देखकर दाऊद ने जान लिया कि बच्चा मर गया. तो दाऊद ने अपने कर्मचारियों से पूछा, क्या बच्चा मर गया? उन्होंने कहा, हाँ मर गया है. तब दाऊद भूमि पर से उठा और नहाकर तेल लगाया और वस्त्र बदला. तब यहोवा के भवन में जाकर दंडवत की. फिर अपने भवन में आया और उसकी आज्ञा पर रोटी उसको परोसी गई और उसने भोजन किया. तब उसके कर्मचारियों ने उससे पूछा, तूने यह क्या काम किया है? जब तक बच्चा जीवित रहा तब तक तू उपवास करता हुआ रोता रहा, परंतु जो ही बच्चा मर गया त्यों ही तू उठकर भोजन करने लगा. उसने उत्तर दिया, जब तक बच्चा जीवित रहा तब तक तो मैं यह सोचकर उपवास करता और रोता रहा कि क्या जाने यहोवा मुझ पर ऐसा अनुग्रह करे कि बच्चा जीवित रहे, परंतु अब वह मर गया, फिर मैं उपवास क्यों करूं? क्या मैं उसे लौटा ला सकता हूं? मैं तो उसके पास जाऊंगा, परंतु वह मेरे पास लौटकर नहीं आएगा. I'll read it in Malayalam also. ദാവീദ് കുഞ്ഞിനു വേണ്ടി ദൈവത്തോട് അപേക്ഷിച്ചു. ദാവീദ് ഉപവസിക്കുകയും അകത്ത് കടന്ന് രാത്രി മുഴുവനും നിലത്ത് കിടക്കുകയും ചെയ്തു. അവൻ്റെ ഗൃഹപ്രമാണികൾ അവനെ നിലത്ത് നിന്ന് എഴുന്നേൽപ്പിപ്പാൻ ഉത്സാഹിച്ചുകൊണ്ട് അരികെ നിന്നു. എന്നാൽ അവന് മനസ്സായില്ല, അവരോടുകൂടെ ഭക്ഷണം കഴിച്ചതുമില്ല. എന്നാൽ ഏഴാം ദിവസം കുഞ്ഞു മരിച്ചുപോയി. കുഞ്ഞു മരിച്ചു എന്ന് ദാവീദിനെ അറിയിപ്പാൻ വൃത്യന്മാർ ഭയപ്പെട്ടു. കുഞ്ഞു ജീവനോടിരുന്ന സമയം നാം സംസാരിച്ചിട്ട് അവൻ നമ്മുടെ വാക്ക് കേൾക്കാതിരിക്കെ കുഞ്ഞ് മരിച്ചുപോയി എന്ന് നാം അവനോട് എങ്ങനെ പറയും? അവൻ തനിക്ക് തന്നെ വല്ല കേടും വരുത്തും എന്ന് അവർ പറഞ്ഞു. ഭൃത്യന്മാർ തമ്മിൽ മന്ത്രിക്കുന്നത് കണ്ടപ്പോൾ കുഞ്ഞു മരിച്ചുപോയി എന്ന് ദാവീദ് ഗ്രഹിച്ചു. തൻ്റെ ഭൃത്യന്മാരോട് കുഞ്ഞു മരിച്ചുപോയോ എന്ന് ചോദിച്ചു. മരിച്ചുപോയി എന്ന് അവർ പറഞ്ഞു. ഉടനെ ദാവീദ് നിലത്ത് നിന്ന് എഴുന്നേറ്റ് കുളിച്ച് തൈലം പൂശി വസ്ത്രം മാറി യഹോവയുടെ ആലയത്തിൽ ചെന്ന് നമസ്കരിച്ചു. അരമനയിൽ വന്നു. അവൻ്റെ കൽപ്പന പ്രകാരം അവർ ഭക്ഷണം അവൻ്റെ മുമ്പിൽ വെച്ചു, അവൻ ഭക്ഷിച്ചു. അവൻ്റെ ഭൃത്യന്മാർ അവനോട്, നീ ഈ ചെയ്തിരിക്കുന്ന എന്ത്? കുഞ്ഞു ജീവനോടിരുന്ന സമയം നീ അവനു വേണ്ടി ഉപവസിച്ചു കരഞ്ഞു, കുഞ്ഞു മരിച്ച ശേഷം നീ എഴുന്നേറ്റ് ഭക്ഷണം കഴിച്ചുവല്ലോ എന്ന് ചോദിച്ചു. അതിനവൻ, കുഞ്ഞു ജീവനോടിരുന്ന സമയം ഞാൻ ഉപവസിച്ചു കരഞ്ഞു, കുഞ്ഞ് ജീവിച്ചിരിക്കേണ്ടതിന് ദൈവം എന്നോട് ദയ ചെയ്യുമോ ഇല്ലയോ ആർക്കറിയാമെന്ന് ഞാൻ വിചാരിച്ചു. ഇപ്പോഴും അവൻ മരിച്ചുപോയി. ഇനി ഞാൻ ഉപവസിക്കുന്ന എന്തിന്? അവനെ മടക്കി വരുത്തുവാൻ എനിക്ക് കഴിയുമോ? ഞാൻ അവൻ്റെ അടുക്കലേക്ക് പോകുകയല്ലാതെ അവൻ എൻ്റെ അടുക്കലേക്ക് മടങ്ങി വരികയില്ലല്ലോ എന്ന് പറഞ്ഞു. പിന്നെ ദാവീദ് തൻ്റെ ഭാര്യയായ ബത്ഷേബയെ ആശ്വസിപ്പിച്ചു. ഇതൊരു ഘടന इसमें तीन भाग हम देख सकते हैं. जब बच्चा बीमार हो गया, दाऊद का प्रतिक्रिया क्या था? What did David do when the child became sick? That is what we read from 16 onwards. Then
when we come to 20, what he did when we came to know that the child died. जब मालूम हुआ बच्चा मर गया, उसने क्या किया उसके बारे में लिखा है. 22 में हम बढ़ते हैं. उनके दास लोग उनको पूछा, उनको जो जवाब दिया उसके बारे में है. 22 से 23 तक इधर हम देख सकते थे दाऊद के बच्चा के बीमारी के सामने क्या किया. हम 16 में पढ़ते हैं, परमेश्वर से विनती किया, उपवास किया, रात भर भूमि पर पड़ा रहा और बाद में उनका दास लोग आके उनको पूछता है तुम बहुत रोया. दाऊद भी एक मनुष्य था, राजा था, फिर भी एक मनुष्य था. अब ये बच्चा के बारे में रूत के बारे में सोचेगा तो भी कि लंबा समय उनके फैमिली वाले उनके लिए बहुत प्रार्थना किया, बहुत रोया, बहुत इलाज करके उसको ठीक करने के लिए कोशिश किया और उनके साथ मिलके बहुत लोग इस उस बच्चा के लिए प्रार्थना किया. और इधर हम पढ़ते हैं दाऊद उपवास किया, प्रार्थना किया और 7 दिन भूमि पर गिर पड़ा था और बहुत रोया और वो चाहता था ये बच्चा बच जाए, ठीक हो जाए, अच्छा हो जाए, वो चाहता था. ईश्वर का इच्छा अलग था. इसलिए 20वां कलम में जब दाऊद को मालूम हुआ उनका प्रार्थना का उत्तर नहीं हुआ, ईश्वर का इच्छा पूरा हो गया. 20वां कलम में दाऊद जब बच्चा के मरण के बारे में सुना उनका प्रतिक्रिया, इधर हम देखते हैं विश्वासी लोग अलग रीति से काम करते हैं, अलग रीति से बोलते हैं. एक विश्वासी के अंदर भी क्या है ऐसा समय में बाहर निकलेंगे. इस समय हम याद कर सकते हैं अय्यूब, उनका 10 बच्चों का कॉफिन के सामने खड़े होके वो बोलता है यहोवा ने दिया यहोवा ने लिया, उसका नाम महिमित हो जाए. इसलिए विश्वासी एक असली विश्वासी अलग रीति में काम करते हैं, अलग रीति में बोलते हैं. दुनिया के लोग बीमार होते समय में उनका प्रियजनों का बीमारी के सामने अलग रीति में काम करते, एक विश्वासी जन क्या करते हैं उसके लिए दाऊद इधर एक अच्छा उदाहरण. और जब उनका प्रार्थना का उत्तर नहीं हुआ, उनको मालूम हो गया ईश्वर का इच्छा कुछ अलग था. 20वां कलम में हम इधर देखते हैं उनका प्रतिक्रिया क्या था. इधर हम बढ़ते हैं दाऊद भूमि पर से उठा और नहाकर तेल लगाया, वस्त्र बदला, यहोवा के भवन में जाकर दंडवत किया. देखो एक आत्मिक व्यक्ति अलग रीति में काम करते, उसी कपड़े में बैठ के रोने के बदले में, उसी जगह में बैठने के बदले में, अभी तक उपवास के साथ प्रार्थना के साथ भूमि पर गिर के रोता हुआ आदमी
सच्चाई को सामना करने के लिए कैसा तैयार हो गया हम देखते हैं। इसलिए वो जब मालूम हो गया उसका प्रार्थना का उत्तर नहीं मिला, ईश्वर का इच्छा बुरा हो गया, उसको स्वीकार करने के लिए दाऊद कैसा तैयार हो गया उसके बारे में हम इधर पढ़ते हैं। इधर पांच बातें दाऊद इधर किया, दूसरों को दिखाना नहीं था और उसी कपड़े के साथ बैठना नहीं चाहता था और सीधा ईश्वर के भवन में जाके ईश्वर को धन्यवाद किया। ईश्वर का मर्जी, ईश्वर का इच्छा स्वीकार करने के लिए तैयार हुआ, ईश्वर को जाके उसके सामने दंडवत किया। और ये सब देखते हुए उनके दास लोग अचंभित होके उनको पूछा, 22वां कलम से हम ये पढ़ते हैं। एक साधारण रीति में नहीं होते, काफी समय और लोग दुखित होके बैठ जाते हैं, इसके बदले में दाऊद समझना है ये अपना बेटा ही है, जो मर गया वो अपना बेटा ही है। उसके लिए 7 दिन उपवास के साथ प्रार्थना किया, बहुत रोया, फिर भी जब कुछ उसका प्रार्थना का जवाब नहीं मिला और तुरंत बच्चा के मरण के बाद उनका प्रतिक्रिया को देखे और बाद में वो खाना खाया और ये सब देखे उनका दास लोग उनको पूछा, कर्मचारियों ने उनसे पूछा, ये क्या है, क्यों ऐसा कर रहा है। उस समय 22वां कलम में 22:23 में उसका उत्तर है, उसने उत्तर दिया, जब तक बच्चा जीवित रहा तब तक तो मैं ये सोचकर उपवास करता और रोता रहा कि क्या जाने यहोवा तुझ पर ऐसा अनुग्रह करे, यहोवा मुझ पर ऐसा अनुग्रह करे कि बच्चा जीवित रहे। 23, परंतु अब मर गया फिर मैं उपवास क्यों करूं, क्या मैं उसे लौटा ला सकता हूं, मैं तो उसके पास जाऊंगा परंतु वह मेरे पास लौट ना आएगा। ही इज फेसिंग द रियालिटीज ऑफ लाइफ एज इट इज। इसलिए मैं बोला एक भक्त जन अलग रीति में बोलते हैं करते हैं, उनका बोलना अलग है, उनका करने का तरीका भी अलग है। इधर बोला जब बच्चा जीवित था मैं प्रार्थना किया, रोया, मेरा आग्रह यह था, मैं ऐसा चाहता था ये बच्चा ठीक हो जाए, मेरा इच्छा पूरा नहीं हुआ, ईश्वर का इच्छा पूरा हुआ, अभी मैं उपवास करने का क्या जरूरत है, ऐसा उपवास करने से कुछ होने वाला नहीं है, वो मेरे पास लौट नहीं आए। फिर जो दाऊद ने जो बोला है, मैं तो उसके पास जाऊंगा परंतु वह मेरे पास लौट ना आएगा, मैं उसके पास जाऊंगा। और ये विश्वासियों का आशा है, जो हमें छोड़ के गया वो कोई भी वापस नहीं आया, नहीं आ सकता। और एक बात भविष्य में होने वाला है, हम भी इधर से जाने वाला है, हम उनके पास जाएंगे, उनको जाके मिल सकते, ये मसीह जीवन का आशा है।
विश्वासियों को ही ये आशा, जहां उन लोग गए उधर हम भी एक दिन जाने वाला, और हम उधर जाके उनको वापस मिलने वाला। ये मसीह विश्वासियों को इस प्रकार का बहुत बड़ा एक आशा है। ले दाऊद इज अ ग्रेट एग्जाम्पल एंड एनकरेजमेंट फॉर द बिलीवर्स। हम भी ये रूथ के बारे में सोचेंगे तो उनका माँ बाप, उनके मामा, उसका आंटी और उसका ग्रैंड मदर, उन लोग सब बहुत उसका सेवा किया, बहुत प्रार्थना किया, बहुत खर्चा किया। उनका प्रार्थना ये था ये बच्चे नॉर्मल हो जाएं, ठीक हो जाएं। फिर ईश्वर का इच्छा ये था, और जैसा इधर दाऊद दिखाया, और ईश्वर का इच्छा को स्वीकार करने के लिए कैसा दाऊद तैयार हो गए सबको बताया। और जब लोग पूछा हमें क्या देख रहा है, और उस समय दाऊद बोला है ये है सच्चाई, हम और उपवास करने से और रोने से और नीचे गिर जाने से ये बच्चा वापस नहीं आएगा। एक बात सत्य है, हम एक दिन उसके पास जाके उनको मिलेंगे, थोड़े समय के लिए अलग रहेगा, जहां वो गया है उधर हम भी एक दिन जाने वाले। मसीह जीवन का आशा ये है। ले जो मैं बोला है, विश्वासी लोग अलग रीति में काम करते हैं, अलग रीति में बोलते हैं। इसलिए मेरा प्रार्थना ये है कि सिस्टर रेचल और प्लसी सिंजो और बोनी और विभिन जो बच्चा के साथ इतना निकट काफी साल उसका सेवा किया, थोड़े समय के लिए अलग हो गया, और जैसा दाऊद किया वैसा आप लोग भी करने के लिए तैयार हो जाए। हमारा आशा को दोहराए प्रभु में, मजबूत हो जाए, बलवंत हो जाए। प्रभु आपको आशीष करे, प्रभु का नाम का महिमा हो जाए।